देखो, इस बंदे ने एक ऐसा शैम्पू बनाया है जिससे सफेद बाल भी बिल्कुल काले हो जाते हैं। परंतु जब ये इस शैम्पू के बारे में मार्केट के सभी लोगों को बताता है तो यहाँ खड़े सभी लोग इसकी बात पर जरा भी विश्वास नहीं करते। और यह देख ये बंदा इस दादी के सफेद बालों पर ये शैम्पू लगाने लगता है, जिससे इस दादी के बालों का ऐसा हाल होता है जिसे देखकर तो आपके रोंगटे ही खड़े हो जाएंगे। परंतु उससे पहले इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस रील को एक लाइक और फॉलो करना होगा। दोस्तों, अंत में इस शैम्पू से तो सफेद बाल भी बिल्कुल काले और चमकदार हो जाते हैं।